नमस्कार दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि लोग चीखने पर ब्लेस यू क्यों कहते हैं? आइए जानते हैं। चीखते समय आपका दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है। आइए ऐसे और फैक्ट्स देखते हैं। जब आप सो रहे होते हैं तो आपको चीख नहीं आती, क्योंकि जो चीख को ट्रिगर करती है वह नस सो रही होती है। एक चीख 40,000 बूंदों तक का उत्पादन कर सकती है। दोस्तों, ऐसे और रोचक फैक्ट्स देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। थैंक यू।